Respected guests, we welcome you to this very important occasion where we celebrate a special day about Sir Syed Ahmad Khan Sahab. Today we will be talking about his contribution. So I would respectfully request Janab Qayyum Hussain Sahab, Vice Chancellor, Kara State University, come on the stage. Secondly, I would ask and request Advocate Zafar Shah Sahab, Senior Counsel High Court, to come and pray. Thirdly, I would request Professor Hamid Naseem Rafia Bari Sahab, HOD Media Studies, Central University of Kashmir. And fourthly, I would request Mushtaq Ahmed Siddiqui Sahab, former Vice Chancellor, IUS. And lastly, I would request Professor Muslim Jan Saibur. I will try to present my salutations on the last Prophet of humanity, Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه ما آله. Let me talk in brief about Sir Syed Ahmad Khan Sahab. Sir Syed Ahmad Taqi bin Syed Muhammad Muttaqi is a pioneer of education and was born on 17th October 1817 and who left for heavenly abode on 27th March 1898, aged 80 years. He was a great philosopher, reformer, social activist, and economist of his time. In 1875, he founded Madrasatul Ulum Musalmanani Hind at Aligarh, which later became Mohammedan Anglo-Oriental College in 1877. And that was upgraded to Aligarh Muslim University in 1920. Which was the first Muslim university of South Asia. Sir Syed had an idea where modern education and scientific education was pivotal for the upliftment of society. Today we have assembled here to see and appreciate the great personality, this great personality, and to celebrate his contribution. Now I will request Honorable G.N.W.R. Sahab, President, Private Schools Association, Jammu and Kashmir, and President, Coaching Centers Association, Jammu and Kashmir, to come to the dais and speak a few words. Janab Qayyum Hussain Sahab, Honorable Vice Chancellor, Cluster University, Srinagar. Mushtaq Ahmed Siddiqui Sahab, former Vice Chancellor, Islamic University of Science and Technology. Advocate Zafar Ahmed Shah Sahab, Senior Counsel. Professor Hamid Naseem Rafi Abadi. Professor Muslim Jan. Our Sameen Hazra. Assalamu alaikum wa rahmatullah. इस वक्त हमने ये कोशिश की चूँकि प्राइवेट सेक्टर में अगले मे में सर सैद अहमद खान का दिन नहीं मनाया जा रहा था। मुझे याद है इवन टीचर्स डे भी 2001 का दिन नहीं मनाया गया। 2003 में हमने पहली बार टीचर्स डे मनाया और अलहमदिल्ला आज सरकार भी मना रही, आज सारे इदारे मना रहे, एक शुरुआत हो गई। ये वही शुरुआत
कोशिश हमने की कि कम से कम एक ऑर्गेनाइज्ड वे सबूर एसोसिएशन और जितने भी प्राइवेट एजुकेशन सेंटर हैं जेएनके एजुकेशन मिशन और उसके साथ कोचिंग सेंटर्स एसोसिएशन, ये सब जो प्राइवेट इदारे ये मिल के इस दिन को मनाएं, ताकि सर सैयद अहमद खान जो हर दौर में हर हाल में रेलिवेंट हैं, रेलिवेंट रहेंगे, कि किस तरह उन्होंने प्राइवेट सेक्टर में अवामी चलने से ऐसा इदारा कायम किया कि जो आज हम फख्र से उसका नाम लेते हैं। तो मुझे याद है जब हमने टीचर्स डे की बात मुनाकद किया, उसमें सिर्फ चार लोग आए थे और दूसरे साल जगह नहीं थी बैठने के लिए, आज त्रुटि यहाँ पर है। चूँकि इस वक्त हमें कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा, एक तो कोविड की सिचुएशन थी और परमिशन बहुत सारे लाने पड़ते हैं अगर हम ऑडियंस को ज़्यादा बुलाएं, और उसके साथ जितने भी हाल हमारे हैं जो हमें ईजी होते हैं, वो सब के सवाल भी प्रीबुक थे, टैगोर हाल आर्ली बुक था, हायर सेकेंडरी हमारे जो है एस पी हायर सेकेंडरी एस पी कॉलेज और उसके साथ गर्ल्स हायर सेकेंडरी उसका हाल भी आर्ली बुक था, तो हमारे कोई रास्ता नहीं था। और ये हाल भी जो है दोनों हाल आज बुक थे, क्योंकि हमारे एलन का यहाँ आज एक प्रोग्राम हो रहा था जिसमें उनके वो अपने स्टूडेंट्स को ऑनर कर रहे थे, तो उनका चार बजे तक प्रोग्राम था, तो बड़ी मुश्किल से मैं शुक्रिया अदा करूँगा सेक्रेटरी टूरिज्म जिन सर जफी साहब का, उन्होंने अलेवन तौर पर हमें कल मॉर्निंग में हमें कन्फर्म हुआ कि हम इस हाल के कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। और मुझे खुशी है कि इस वक्त जो हमारे सामीन में हैं ये सब के सब इदारे इंस्टीट्यूशन हैं, हमारे उपदर्शित साहब जो कश्मीर के जाने माने पद्मश्री हैं, और अकेले टीचर जिनको इब्तदा से ही कहा जाता है कि मैथ एज ए म्यूजिक पढ़ाते, खुद स्कूल के ओनर भी हैं और हमारे टीचर्स स्टाफ भी हैं, उसके साथ जितने भी हमारे यहाँ लोग हैं, हमारे माजिद साहब जो डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर हैं, और इन हालात में ही नहीं बल्कि जो है 1990 से जिन लोगों ने स्कूल कायम किए हैं उन हालात में जबकि यहाँ पे वर्चुअली सरकारी निज़ाम तालीम ठप हो चुका था, उन स्कूल के ओनर्स यहाँ पे हैं। हाजी मंजूर अहमद मानू साहब के बारे में मैं कुछ कहूँगा ही नहीं, क्योंकि एक खुद जो इंस्टीट्यूशन रिसेंटली जिस तरह से हमने वो जो डेक्स जो एनक्रोच हुई थी उस पर काम किया और एनवायरमेंट पे काम किया, उसके साथ जो रिफंड पे काम कर रहे हैं, इनका स्लोगन था कि कोई भूखी पेट न सो इन हालत में कोविड का टाइम। मुझे खुशी है कि हमारे इस वक्त जो है टीचर्स फॉर और एम्प्लॉयमेंट एक्शन कमेटी के लीडर आए हैं, मीर फयाज साहब आए हैं, मंजूर साहब आए हैं, और मैं एक एक करके नाम दूँ तो सारा टाइम इसी में गुजर जाएगा। कहने का मतलब ये कि ये यहाँ सब के सब इंस्टीट्यूशन सब बैठे हैं, ये इंडिविजुअल नहीं है, ये इंस्टीट्यूशन हैं, तो इसी वजह से हमने पूरी सोच समझ के फैसला लिया कि हम किसी भी कीमत पर आज ये दिन मनाएंगे एक शुरुआत के तौर पर, ताकि सर सैयद अहमद खान का जो मिशन है, जो उनका पैगाम है, जो हर दौर में रहना रहा है, उस तालुक से हम देखें हमारी क्या जिम्मेदारी बढ़ती है। क्योंकि इन हालात में सिर्फ निज़ामी तालीम ही एक ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए हम अपने बच्चों के फ्यूचर को बना सकते हैं, और बच्चे किसी कौम का फ्यूचर होते हैं, बच्चों का फ्यूचर होता है कौम का मुस्तकबल, उसी कौम का मुस्तकबल रोशन है जिसके बच्चे जिनके बच्चों का मुस्तकबल रोशन है। तो आज इस मौके पर हमने जिन ज़ियादत साहिबान को बुलाया, मुझे बड़ी खुशी हुई, ऐसी ऐसी जगहों पर प्राइवेट स्कूल कायम हुई कि मुझे ये कहते हुए इनका ही फख्र हो रहा है कि इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जो हर एक कश्मीर के हर फर्द की जो एक ख्वाहिश थी कि हम अपना इतना मजबूत निज़ाम तालीम बनाएंगे, दूसरा इस तरह से करें, अनकरीब वो दिन आने वाले हैं। जैसे कि मैंने एकदम नहीं कहा, एक शुरुआत के तौर पर हमने फैसला लिया कि हम अगर आज ये प्रोग्राम नहीं करते हैं तो एक राउंड जो सिग्नल जाएगा, इस वजह से हमने इस फंक्शन का बनाकर जो निकाल दिया। मैं वेलकम करता हूँ और शुक्रिया आप सबों का करता हूँ कि आप जो तशरीफ लाए। क्योंकि देखिए जिंदा कौम की अलामत तो यही है ना
कि वो अपने असासे की कद्र करते हैं और मुर्दा को अपने असासों को इग्नोर करते हैं, भूल जाते हैं। सर सैयद अहमद खान इस कौम का असासा है जिन्होंने उन हालात में काम किया और उनका जो विजन है, आज देखिए हम बहुत कुछ कहते हैं, हमारे पास रिसोर्स भी, उनके पास कोई रिसोर्स भी नहीं था, लेकिन एक छोटा इदारा भी कायम नहीं कर पा रहे। Respectfully request Professor Hamid Naseem Rafi Awadhi sir, who is actually Media Studies, Central University of Kashmir, to come onto the dais and speak a few words. आज जिस निस्बत से मैं जो हमारे वार साहब, हाजी साहब और बहुत सारे जो मेरे जानने वाले हैं वो भी हमारे सब जैसे वार साहब ने बिल्कुल सही फरमाया कि इतने सारे इदारे जमा हो गए हैं एक एक शख्सियत की शक्ल में, कानू इब्राहिम उम्मतन वाहिद, यानी इब्राहिम एक उम्मत थी, तो आजकल पढ़े लिखे लोग जो एक उम्मत की शक्ल क्या कर सकते हैं अगर वो काम करें, अगर न करें तो उम्मत भी जो है कुछ नहीं कर सकती है। तो अल्लाह का शुक्र है कि एक इनिशिएटिव यहाँ लिया गया आज सर सैयद के लिए डे के सिलसिले में, और सर सैयद जो है मुस्लिम है, और मैं अक्सर ये कहता हूँ कि अगर सर सैयद न होते तो मेरे ख्याल में पूरी मुसलमान कौम जो है रिक्शा चलाते, हालांकि फिर भी बहुत सारे लोग रिक्शा चलाते, रिक्शा चलाना मना नहीं, लेकिन बदकस्मी का मकाम है कि तालीम से जो तहजीब आती है, कल्चर आता है, वो नहीं आता हमारे पास, और फिर जो है बाकी चाहे सियासी बेदारी हो, चाहे सामाजिक बेदारी हो, चाहे माशी इस्तेमाल हो, वो तालीम से ही आता है। और ये बड़ी ज़बरदस्त बात कही है प्रोफेसर अमर तहसीर ने, अमर तहसीर जो कोई मिला था प्राइज, उन्हें कहा था कि अगर आप लोगों को पैसा दे रहे हैं, दौलत दे रहे हैं, उसे कुछ नहीं था, उनको आप तालीम दे रहे हैं, असल इम्पोर्टेंट तो तालीम से, ये बात सर से किस बुक में है। तो अब बहुत सारी बातें सर से के बारे में कही जा सकती है, और सर से डे है पूरे दुनिया में, जहाँ पर भी कहीं घर से फारिग शुदा लोग हैं, दुनिया के कोने कोने में आ जाते मुस्लिम दुनिया, उस वक्त जबकि गदर का मौका हुआ था 1857 और इतनी हालत खराब थी मदद की, और ये सर से किस तरह से जो है अपनी नौकरी छोड़ के मिलत के लिए खड़ा हो गया और एक तालीमी मिशन शुरू किया, इदारे बनाए, 17 अक्टूबर को पैदा हुई थी 1817 में, और फिर 1879 में इंग्लैंड गए, इंग्लैंड क्यों गए, इंग्लैंड जाने का एक सबब ये था कि विलियम ब्लेयर ने रुसवस्म के खिलाफ एक किताब लिखी थी लाइफ ऑफ मोहम्मद स्वस्त, बेचैन हो गए, परेशान हो गए और अपना घर का सामान बेचा कि मुझे उसका जवाब देना है, इतनी मोहब्बत उनके दिल में थी उस वक्त, बहुत प्रणाम भी उनको किया गया, और वो कहते थे मेरा कुफर भी कैसा है जिसके लिए फतवा लाने को लाने के लिए लोगों को हज नसीब होता है, कि बहुत सारे लोग हज पे गए थे और वहाँ से फतवा लेके आए, कहा शुक्र है मेरा को हमें तुमको ये नहीं कहना चाहिए था, लेकिन ये परेशान हो गई लोगों ने पैसा कर दिया, अच्छा फिर मैं गौर करा था अपने उनके बाद भी फिक्र का मुताबिक किया। I would respectfully request Janab Advocate Zafar Ahmed Shah Sahab, Senior Counsel High Court, to come on the dais and speak a few words. आज ये जो हम खराज अकीदत एट्रीब्यूट्स उनकी तारीफें जो हम करते हैं, हम क्यों ऐसा करते हैं, इस शख्स ने क्या ऐसा काम किया था कि 200 सालों के बाद भी हम उन्हें याद कर रहे हैं और इसको टीचर्स डे के तौर पे मनाया जा रहा है, और ये भी कहा जा रहा है कि हर साल हमें टीचर्स डे मनाना चाहिए, जिसकी शुरुआत जैसा वार साहब ने आपको कहा कि कई साल कई वर्ष पहले हुई थी। जो पहला लफ्ज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया था वो था इस इकरा का लफ्ज। जब आप इकरा को समझने की कोशिश करते हैं, इकरा के माने होते हैं पढ़, नमाज नहीं सिखाई अल्लाह ताला ने उन्हें, हज करना नहीं सिखाया, रोजा रखना नहीं सिखाया, पहला लफ्ज़ जो उनको इस्तेमाल हुआ है वो है इकरा का पढ़। उसके माने अगर आप इसकी गहराई में जाएंगे तो आप ये समझ जाएंगे कि ये तालीम जो है, ये पढ़ जिसको हम कहते हैं इल्म, तालीम इसी के अल्फाज जो हैं, ये आपको समझ पाते हैं कि अल्लाह का ही मिशन है,
कि आप तालीम हासिल कीजिए, और अगर आप एक इंसान होने के नाते तालीम हासिल करते हैं तो आप इस दुनिया को अल्लाह को भी पहचानेंगे। सर सईद ने क्या काम किया, शायद उनके पीछे यही जज्बा था कि उन्होंने तालीम इदारे कायम किए, उन्हें तालीम को फरोग दिया, उन्होंने तालीम को आगे बढ़ा दिया। और तालीम एक फर्द की नहीं, एक इंसान की नहीं, बल्कि तालीम एक पूरे कौम की। हर शख्स जो इस बरसगीर में रहता था, कम से कम उसके लिए उसने इस बात को उसको एहसास कराया कि तालीम का हासिल करना तुम्हारे लिए कितना ज़रूरी है। अब इसके लिए कई तारीखदान जो हैं वो इसकी कई इंटरप्रटेशन देते हैं कि उस ज़माने में जो कि ब्रिटिशर्स हुकूमत किया करते थे इस बरसगीर में, तो ब्रिटिशर्स जो थे बड़े अंग्रेजी बोला करते थे, तो अगर आपको उनके साथ बात करनी होती है तो जाहिर सी बात है आपको अमरीका हथियार इस्तेमाल करना पड़ता है। तो उन्होंने वहाँ अंग्रेजी सिखाई, जो शायद पहले मुसलमान अंग्रेजी नहीं सीख पाता था, उन्होंने उर्दू में सिखाई, ताकि वो उस सदी में 19वीं सदी जो थी उस सदी में आगे बढ़ सके। स्कूल इज अ प्लेस ऑफ एक्सीलेंस एंड इज अ सीट ऑफ लर्निंग। दिस वाज द मिशन ऑफ सर सईद। We need to work on manners, we need to work on intellectual upgradation and abilities and knowledge. Knowledge, education is business, it is a mission. Thank you, Mr. Sir. It was like, I wish every one of us give a wonderful clap once again. Now, I will humbly request respected Mushtaq Ahmad Siddiqui Sahab, former Vice Chancellor at IUST, to come on the stage and share some of this. मैं पहले प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन को मुबारकबाद देता हूँ, और एजुकेशनल इनिशिएटिव को भी, और कोचिंग सेंटर एसोसिएशन को भी। एटलीस्ट एक शुरुआत हो गई कि सर सईद के नाम पे उनके, ये सर सईद अहमद साहब का यू नो बर्थडे है, तो इसलिए इस पर आपने ये आज की मजलिस का एहतमाम किया, मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। पहले तो मैंने अलीगढ़ में खुद तो पढ़ा नहीं है, लेकिन मेरे बाप ने पढ़ा है, मेरे दादा नाना ने पढ़ा है। मेरे नाना 1924 में ये प्रिपरेशन एमए करके आए। उसके बाद मेरे बड़े जो चाचा थे तोयब शाह सिद्दीकी साहब, उन्होंने 1934 में एमए प्रिपरेशन और उसके बाद एमए उर्दू किया। उसके बाद मेरे फादर ने भी 1937 में 1937 I have a very close association with Aligarh, but then I was on the board of research studies for the Viking State Department for at least 6 years, so I visited Aligarh Muslim University for a longer time. So, Sir Sayyid Sahab ke mutalliq to bahut si baatein hui, mere khayal mein jo Naseem Sahab ne puri wazahat ki, he was basically a reformer at heart, aur main seedhe आज के कंटेम्प्रेरी टाइम्स पे आ रहा हूँ, क्योंकि ये देखिए आजकल के ज़माने में कम्युनलिज्म और कम्युनिटेरियनिज्म को कहीं पे ओवरलैप कर रहे हैं। सर सईद अहमद खान वाज एट बेस्ट ए कम्युनिटेरियन इंडिविजुअल हु थॉट अबाउट हिज ओन कम्युनिटी, एंड कम्युनलिज्म इज टोटली अ डिजीज, इट्स नॉट अ बीमारी है, और ये कभी भी इसको हम एक पॉजिटिव डायरेक्शन में नहीं देखेंगे कि अगर मैं मुसलमान हूँ और एक मुसलमान को मैं हेल्प कर रहा हूँ, ये कम्युनिटेरियन है। मगर अगर मैं इस जिद पे उसको हेल्प कर रहा हूँ कि मैं किसी गैर मुस्लिम को नीचे करके इसको फ़ायदा दे रहा हूँ, वो क्रिमिनलिज्म है, और इसको हम बीमारी समझना चाहिए, और पहले भी हुआ करती थी। और जो सर सईद अहमद खान साहब की 1857 में जो उनके साथ हुआ है, जो मिटनी के वक्त में उनके खानदान उनके पूरे जो फैमिली थी उनके साथ हुआ है, इन्होंने उसके 1857 में उनके पूरे जो जहन को तब्दील किया है और वो इस तरफ आए हैं। हालांकि उन्होंने बहुत सी किताबें उससे पहले भी लिखी थी, बाकी ये वलवला तो उनके इसमें पहले ही था। तो उन्होंने जो ये एंग्लो मैथमेटिक कॉलेज की जो बुनियाद डाली, वो इसलिए डाली क्योंकि जैसे जफर साहब ने फरमाया कि
हमारे पे एक कम्युनिकेटिव पावर नहीं था, मुस्लिम्स डिड नॉट हैव दैट, सो देयरफॉर ही थॉट प्रॉब्ली ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि हमारे पास नॉट ओनली नॉलेज हो, एक कम्युनिकेशन पावर हो, जिसके तरीके से जिस वजह से हम उन अंग्रेजों के साथ अपनी जो आर्ग्यूमेंट्स हैं वो ऐसे पेश कर सके जिस आर्ग्यूमेंट को वो समझ सके। तो एक लैंग्वेज बैरियर की वजह ने उनके जहन में ज़्यादा ही ये लाया है कि हमें हमारी जो नॉलेज है वो मॉडर्न होनी चाहिए। और उनके खास एक ये है कि दे हैव सेड दैट ए मुस्लिम शुड हैव, कोई मुस्लिम शुड हैव ए कुरान इन वन हैंड एंड मॉडर्न एजुकेशनल बुक इन द अदर हैंड। तो ये उनका एक जो मकसद था वो एक इम्पॉर्टेंट मकसद था जिसकी हम सब मतलब बेनिफिशरीज हैं। मेरे ख्याल में सब कॉन्टिनेंट में इस पूरे इस बरियाज़म में अगर मैक्सिमम मुस्लिम्स जो हैं जो भी कुछ उन्होंने सोसाइटी में या तालीम के मैार में या तिर के मैार में या इंजीनियरिंग के मैार में हासिल किया है, ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की वजह से है। उसके बाद मैं आना चाहता हूँ सचर कमीशन कमेटी रिपोर्ट पे। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जिसको जब मैं वाइस चांसलर बना तो मैंने पहले सचर कमेटी रिपोर्ट पढ़ी, जो उनका बहुत ही एग्जॉस्टिव रिपोर्ट है, विच वॉज बेस्ड ऑन रिसर्च कि क्या हालत है। अगर आपको पता हो कि 2005 में ये मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट ने एक जस्टिस सचर थे, दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उनकी सरबराही में सचर कमेटी, और उनका एक मुद्दा का मकसद था, वो मकसद यही था कि जो मुस्लिम बैकवर्डनेस है उसकी क्या वजूहत है और उनके और उनका सदभाव क्या है, हम कैसे उन जो वजूहत हैं जिसकी वजह से हम बैकवर्ड रहे उसको कैसे हम ट्रीट करें। और मेरे ख्याल में जो भी आज सर सैयद अहमद खान साहब की सोच रखता हो, अगर वो आज भी 2021 की बात मैं कर रहा हूँ सचर कमेटी रिपोर्ट को मद्देनजर रखेंगे तो यही पता चलेगा कि हम आगे कहीं चलेंगे। Now for the concluding remarks, I would humbly request Janab Uyub Hussain Sahab, Vice Chancellor of Cluster University, to come on the dais. मैं सबसे पहले आप सब लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इस मौके पर आपने मुझे यहाँ पर दावत दी और मैं आपके प्रोग्राम का हिस्सा बन सकूँ। शुरुआत से ही वार साहब ने सर सैयद और उनके मिशन पर रोशनी डाली, जैसा कि आज का ये मौजूद है, आज हमें डिस्कस ही ये करना है सर सैयद के बारे में। उसके बाद नसीम हफीज साहब ने सर सैयद के किरदार के बारे में बहुत डिटेल में बताया और नसीम हफीज साहब को बताना भी चाहिए क्योंकि इस्लामिक स्टडीज़ के और हिस्ट्री के और इस फील्ड के माहिर हैं, अपने अपने फील्ड में हाथ आजमाना चाहिए ही। और नसीम बहुत बेहतरीन तरीके से सर सैयद के किरदार के बारे में बयान किया। यहाँ पर जफर साहब मेरे सीनियर हैं अलीगढ़ में, और जफर साहब की जो बात थी उसमें एक बड़ी फिक्र छिपी हुई है, उसको तरकीब के नज़रिए से ना देखा जाए अगर उसे वाकई उसे एक फिक्र की नज़रिए से देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि मैं बहुत इम्प्रेस हुआ कि इतनी खुल के बात करना और इतनी क्लियर करके बात करना, जो आज लोग जो है जो जलसा करने वाले हैं उनकी तरफ देखते हैं और देख करके उनके हिसाब से तकरीर करके चले जाते हैं और किसी को क्रिटिसाइज करने की तो हिम्मत ही नहीं है और किसी चीज़ पे नज़र डालने की हिम्मत नहीं। आज सर सैयद के आज उनके पैदाइश के दिन हम ये चीज़ें अगर छिपा लेंगे तो वाकई हम दिन पे दिन पिछड़ते चले जाएंगे। तो जफर साहब का मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने खुल के बात की और हमें जफर साहब की बातों पर गौर करना चाहिए, बहुत ही इसकी ज़रूरत है। और मैं आता हूँ अपने बड़े भाई की बातों पर मुश्ताक सिद्दीकी साहब से। मुश्ताक सिद्दीकी साहब ने जिस तरह से बातें की यार, मैं तो पहले से ही उनका मुरीद हूँ और मैं इनकी चीज़ों से, क्योंकि सर सैयद के खाली फॉर्मर्स वो नहीं हो सकते जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल किए। ये दो तरह के लोग हैं जो सर सैयद के फॉलोअर्स हैं, एक तो वो लोग हैं जो वाकई अलीगढ़ से पढ़ के आए हैं और अलीगढ़ से घुट्टी में लेके आए हैं तो सर सैयद के बारे में बोलते हैं और सर सैयद के बारे में बयान करते हैं, और एक जो वहाँ गए भी नहीं
और जिन्होंने सर सैयद के मिशन को आगे बढ़ा दिया उनमें से उस्ताद सिद्दीकी साहब थे। ये दूसरी कैटेगरी के लोग हैं जो सर सैयद के मिशन को बाकी बनाया। आज फिर डे में मैं किसी की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन सच बता रहा हूँ कि आईयूएससी का जो प्रेजेंट स्ट्रक्चर है, जो फिक्र है, वो मुश्ताक साहब ने अपनी फिक्र को वहां पर बाकी दिखाया है। आज आईयूएससी को देख लिए, जिस तरह के पांच साल में पिछले पांच साल में कोर्स खुले, वो सर सैयद की ही फिक्र है कि किस तरह से वो अपने कौम को आगे बढ़ाना चाह रहे थे। और मैं मुश्ताक साहब से कोई 20 साल पहले मिला था या 20 या 15 साल पहले, और जब मैंने इनसे बात की तो जो मेरी एक सोच है और इनकी सोच में काफी मतलब एक जैसी है, लेकिन अमल दोनों का अलग हो सकता है, सोच एक जैसी हो सकती है, अमल तरीका अलग हो सकता है। खैर, यदि हम आज फिर सर सैयद के मौके पे, जैसे कि मुश्ताक साहब ने कहा कि हमें इस मिशन को आगे बढ़ाना है, हम सब लोगों को आगे बढ़ाना है, क्योंकि वक्त की किल्लत है, बहुत सारे लोगों की असर की नमाज भी पढ़नी होगी, यहाँ असर का मौका है, नमाज पढ़ सकते हैं। तो उससे पहले मैं गुजारिश करूँगा शफीउल्लाह साहब से, वो तशरीफ लाए इंशाल्लाह ताला। यहाँ हम लोग इंशाल्लाह ताला कुछ हम लोगों ने इनामात रखे, वो अपने मुअज्ज़ज़ मेहमानों को देंगे इंशाल्लाह। दे मुझे तर्ज़ तकल्लुम, मेरी आवाज को तो जिंदगी दे, मुझे अफकार सालेह का रखा, मेरी तहरीर को तारंदगी दे। हजरत, सबसे पहले मैं प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के सदर जनाब गुलाम नबी वार साहब को दिल की गहराइयों से अपनी जानिब से और तमाम अहले इल्म की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने बहुत कम वक्त में सोचा और सोच कर इतनी खूबसूरत समातों के बीच कोहिनूर शख्सियात को जमा किया। मैं आखिर सारा मुझे इसका अफसोस है, लेकिन जनाब जी एम वार साहब जानते हैं मेरी मजबूरी कि सूरज निकल रहा था, सवेरा हुआ न था, मैं ऐसे वक्त आया कि सजदा नुमा न था। हजरात, मैं बहुत आखिरी मरहले के रस्म की तकमील के लिए मुझे मजबूर किया गया है। मैं बात यहाँ से शुरू करूँगा कि जब तलक है ये जहाँ होता रहेगा सुबह शाम, जब तलक है ये जहाँ होता रहेगा सुबह शाम, एक मुफक्किर एक मुदब्बिर आलिम जहीद का जिक्र। 17 अक्टूबर को उनका यौम पैदाइश है, जब क्यों ना फिर करें ऐसे मौके पर सर सैयद का जिक्र। हजरात, ये सर सैयद का जिक्र, सर सैयद अपने आप में एक तारीख, अपने आप में एक तहरीक, अपने आप में एक मुसलिक, और मजरूह सुल्तानपुरी के उस मिसरे का मुकम्मल मिसदाक कि मैं अकेले ही चला था जानिब मंजिल, मगर राह रवाते गए और कारवां बनता गया। मैंने उर्दू के एक तालिबे की हैसियत से अलीगढ़ तहरीक, जो 1857 के बाद शुरू होती है, और सबसे बेहतरीन सच्चा पक्का तारुफ सर सैयद अहमद ख़ान का यही अलीगढ़ तहरीक है। और यूँ समझिए कि हालात उस वक्त भी उनके लिए मुनासिब नहीं थे, और जिसका शिकवा हम आज करते हैं उनसे ज़्यादा उन्होंने झेला है। अकबर ने कहा था कि हमारी बातें ही बातें हैं, सैयद काम करता है, न भूलो फ़र्क जो है करने वाले कहने वाले। बहुत सारी मिसालें इस वक्त दी जा सकती है, लेकिन मैंने अपनी माजरत कि मैं अखीर में आया और इन मुहतरम शख्सियात ने अपनी कीमती खिताबात से हम सबको महसूस कर दिया है। मैं आखिर में आखिर से पहले जो मुखलिस शख्सियत थी उनकी गुफ्तगू सुना, और फिर उसके उनकी गुफ्तगू सुनी, और उसके बाद गुल हुसैन फी जौहरुल फरा के मिस्दाक क़य्यूम हुसैन साहब की गुफ्तगू सुनने के बाद मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि सर सैयद अहमद ख़ान के लिए जो महफिल सजाई गई थी उनका सबसे बेहतरीन तारुफ यही है कि तीन चीज़ों की परवाह छोड़ दें, ज़माना तंज करेगा करने दीजिए, आप मिशन को आगे लेकर बढ़िए, रुकावटें हर महाज पर हैं, सर बहुत ऊंचे मकाम पर हैं, वाइस चांसलर हैं यूनिवर्सिटी के, उनकी रुकावटों की नौीयतें अलग, लेकिन मुझ जैसे खादिम उर्दू की रुकावटें भी बेशुमार हैं, इसको अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। बहरहाल, मैं दो एक इस तकरीब से जुड़ी हुई एक हकीकत, इदारा काबिल इरशाद जिनके बारे में सर सैयद के खोशाचीन अकबर इलाहाबादी ने कहा था कि खींचो न कमानों को न तलवार निकालो, खींचो न कमानों को न तलवार निकालो, जब तो मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। इदारा काबिल इरशाद इस मिशन पर कायम है, उसकी कैफियत से आप सब वाकिफ हैं। उसमें सर सैयद अहमद ख़ान की मजमूई खिदमात के इतराफ़ में प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन को एक तौसीफ़ी सनद कल अदा की थी।
उनके हक में आप बेहतरी के लिए और रोशन मुस्तकबिल के लिए दुआएं कीजिए। आइए अब इस मलिकजादा मंजूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने कभी कहा था कि मेरी इस बज़्मे नाज़ में इससे ज्यादा और क्या होगा, एक नया वादा होगा, एक नया पैमाना देंगे, एक नया वादा होगा। जी अनवार साहब की मातहती में इस एसोसिएशन ने जो कुछ किया आपने देखा, जो कीमती बातें आपने सुनी वो आपका दफीना है, आपका खजीना है, आपकी कीमती चीज है। लेकिन इन्होंने इस एतराफ के लिए अपनी हाजिरी दर्ज कराने के लिए कुछ इनामात एजाजी का एहतमाम किया है। मंजूर अहमद मानू साहब की शख्सियत पूरे कश्मीर हल्के में मुख्ताज तारुफ नहीं है। आप तालीमी, समाजी, रिफाही और यूं कहिए कि तंजीम की बेहतरी के लिए जो फिक्र की जा सकती है उन हवालों से भी आप मारूफ हैं। आपकी खिदमत के लिए मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि आसान रास्तों से गुजरते रहे हैं लोग, आसान रास्तों से गुजरते रहे हैं लोग, दुश्वार थी जो राह वो मेरी डगर पे। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ लाए और सदर साहब के हाथों और मुअज्जज़ मेहमानों की मौजूदगी में अपना इनाम हासिल करें। जनाब मंजूर अहमद मानू साहब और इनकी शख्सियत से जुड़ी हुई दो तालीमी तहरीक, एक तो मिलानिया इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट, ये इनका वो कारनामा है कि जिनकी एक ख़ास कैफियत के साथ एक शनाख्त है वादी में और उनकी जो खिदमात है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। बहरहाल इख्तिसार मेरे पेश नज़र है, उस पर पाबंदी भी है, लिहाजा मैं गुजारिश करूंगा कि तशरीफ लाएं और जी अनवार साहब के हाथों। बल्कि मैं चाहूंगा कि हमारे तमाम मुअज्जज़ मेहमान अगर उस सब में शामिल हो जाए तो इस इनाम की और भी अजमत में इजाफा हो जाएगा। जब चट्टानों में धड़कता है कोई ताजमहल, तेज़ वक्त उसे रंगे अवध देता है, कुछ तराशीदा ख्यालों का सहारा लेकर ज़हन फनकार हकायक की सनद देता है। आइए मायानाज वकील सफर शाह साहब का इस्तेमाल कीजिए, जो सुप्रीम कोर्ट यानी अदालत उज़्मा के सीनियर वकील हैं और जिनका सच्चा तारुफ ये हो सकता है कि फिरता है फलक बरसों को, मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों तक, खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। ये इंसान शख्सियत ज़फर शाह साहब। हज़रत प्रोफेसर मुश्ताक सिद्दीकी साहब हमारे इस महफिल में मौजूद हैं, जो सालूक वाइस चांसलर इस्लामिक यूनिवर्सिटी साइंस और टेक्नोलॉजी तशरीफ फरमा है, उनकी खिदमत में भी प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने एजाजी इनाम का एहतमाम किया। हमारे जैसे वफादार कम ही निकलेंगे, सर सैयद अहमद खान के हवाले से कह रहा हूँ कि हमारे जैसे वफादार कम ही निकलेंगे, जमीन खोद कर देखो तो हम ही निकलेंगे। ये शख्सियत प्रोफेसर कयूम हुसैन साहब की, जो दरअसल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं और जिनकी अभी जबरदस्त और जोश अफजा तकरीर आपने सुनी, उनके हवाले से मैं सिर्फ ये कहूँगा कि दिल का दरवाज़ा हर वक्त खुला है, जिस वक्त भी चाहो चले आओ। इस रियासत में वजीर दाखिला कोई नहीं है, पहले तो इस बज़्म में था कातिल का एक हुजूम, आज खुदा की कसम तेरे सवा कोई नहीं है। हज़रात ये तकरीर इख्तिताम को पहुँचती है, लेकिन उससे कबल मुनासिब बल्कि बहुत मुनासिब मालूम होता है, बल्कि ज़रूरी और महफिल का तकाज़ा भी है कि जी अनवार साहब तशरीफ लाएँ और शुक्रिया के जो कलमात है वो अगर पेश कर दें तो मैं ये कहने पर मजबूर हो जाऊंगा कि गुल गया गुलशन गया, गुल की सवारी आ गई, अब जिगर थाम के बैठो, मेरी बारी आ गई। जनाब जी अनवार साहब का मुतबाक इस्तकबाल कीजिए और उनके आखिरी कलमात को सुनिए और साथ ही ये कुछ कुल ऐलान भी समाप्त फरमाइए कि प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने जहाँ सर सैयद अहमद खान की तालीमी मुहिम को आगे बढ़ाने का बेड़ा उठाया है, वहीं उनकी उस मेहमान नवाजी को जो उन्होंने उस जमाने में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, बल्कि जो यूनिवर्सिटी का दर्जा अभी नहीं पा चुकी थी, उस इदारे में जो असातिज़ा की तनख्वाह मुकर्रर की थी वो उस वक्त की 500 रुपए की रकम थी, जो आज के लोगों को सोचने की जरूरत है कि असातिज़ा जिन मैदान में भी काम कर रहे हैं उनकी फिक्र कितना जरूरी है। मैंने कहा जनाब जी अनवार साहब।
जैसे कि मैंने विदाई में आरज किया कि ये शुरुआत है और आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लाई, क्योंकि दैनिक वजह से और दूसरी वजह से जो ये जल्दी ये प्रोग्राम करना हो